अस्सलाम वालेकुम। जी मैं यूके से आई हूँ। मैंने यहाँ से इलाज करवाया है डॉक्टर साहब से और मुझे कितने कम से कम 30-35 साल से ये तकलीफ़ है और मैंने हर जगह से बैक प्रॉब्लम थी, मोरों की तकलीफ़ थी, जैसे डिस्क प्रॉब्लम और घुटनों में भी दर्द था और मैंने बहुत वहाँ यूके में भी बहुत इलाज करवाया। यहाँ पहले पाकिस्तान में भी हर जगह से इलाज करवा के गई, मगर मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ा। दिन ब दिन तकलीफ़ बढ़ती जा रही थी। अभी मैं 2 साल से ना स्टिल यूके में इलाज करवा रही थी। कैरोप्रैक्टिस, कैरोपेंचर कोई भी नहीं छोड़ा। आखिरकार मुझे मेरी बहन ने बताया और मैं यहाँ आई तो उनके कहने पर ना, तो फिर भी मैं कहती थी कि नहीं मैं यहीं से ठीक हो जाऊंगी, नहीं हुई। आखिरकार मैं यहाँ आई और मेरे 2 दिन के सेक्शन तकरीबन 6 सेक्शन हुए और उससे 100% ऐसे लग रहा था कि मेरी बॉडी बिल्कुल ठीक हो गई है। सिर्फ 2 दिन के सेक्शन 6 सेक्शन हुए। 4 सेक्शन पहले दिन हुए, 2 सेक्शन आज हुए और उसके बाद ना मेरी अब जो है ना ऐसे लगता है कि मेरी सारी हड्डियां जो है ना ठीक हो गई हैं और जिससे मैं नाउम्मीद हो चुकी थी कि शायद जी मैं कभी भी इस तकलीफ़ से बाहर नहीं निकलूँगी। तो ये डॉक्टर साहब के पास जो प्रैक्टिस है, मैंने इससे पहले किसी के पास नहीं देखी और वाक़ई इनका तरीका बहुत अच्छा है। जो भी इसको फॉलो करता है ना तो इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से ठीक हो जाता है।